तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में। और गाइज़ आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास एक Realme का फ़ोन है, Realme X7 या तो फिर X7 Pro का फ़ोन है और इस फ़ोन में आपको स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में स्पीकर जो है वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। यहाँ पे जब भी आप किसी भी वीडियो को देखते हैं तो आपके फ़ोन में स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, स्पीकर बिल्कुल भी काम नहीं करता है, या तो फिर आप जब भी किसी से कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आती है। तो गाइज़ आज मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ आप सभी को, और आप सभी लोग अगर इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करते हैं तो आपके फ़ोन से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको कुछ तरीके बताऊँगा जिसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे जो तरीका ये है गाइस कि आपको जब भी स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो गाइस यहाँ पे आपको कोई भी सेटिंग नहीं करनी होती है। कभी कभी इस तरीके से प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकता है। तो आप जो है सबसे पहले तो अपने फ़ोन को रिबूट कर लीजिए, यानी कि रीसेट कर लीजिए। हो सकता है आपने गलती से कुछ सेटिंग करी हो तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही हो आपके फ़ोन में। तो आपको यहाँ पे दोस्तों अपने फ़ोन को रीसेट करना है। रीसेट करने के बाद दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। बट अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को पावर ऑफ करना है और उसके बाद यहाँ पे फिर से उसको ऑन करना है, जिसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पे बहुत सारे फ़ोन में इसी तरीके से ये जो प्रॉब्लम होता है स्पीकर का, तो इसी तरीके से बहुत सारे फ़ोन में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो हो सकता है आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में मेरे को कमेंट करके बताइए कि आपके फ़ोन का स्पीकर प्रॉब्लम सॉल्व हुई या तो फिर नहीं हुई। तो आप सब लोग मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइस चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।